अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान नदीम शहजाद फिदा और आप देख रहे हैं NSF एंटरटेनमेंट। सबसे पहले नए दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस बेल आइकन टू हैव अ नोटिफिकेशन ऑफ ऑल और अपकमिंग वीडियोस। आज की वीडियो में हम अनबॉक्स कर रहे हैं गैलेक्सी फिट ई को और देखेंगे कि हमें बॉक्स में क्या क्या मिलता है, क्या कंटेंट्स है बॉक्स के और इस डिवाइस के फीचर्स क्या हैं और कैसा डिवाइस है, लुक्स इसके कैसे हैं और इसकी प्राइस के बारे में बात करेंगे। और दुबई में इसकी क्या कीमत है, पाकिस्तान में इसकी क्या कीमत है और इंडिया में इसकी क्या प्राइस है। तो चलिए शुरू करते हैं और अनबॉक्स करते हैं इस डिवाइस। ये है हमारा डिवाइस गैलेक्सी फिट ई। इसकी मेन हाइलाइट्स हैं लॉन्ग बैटरी लाइफ, ऑटो फिटनेस एंड स्लीप ट्रैकिंग, वाटर रेजिस्टेंट, 5 ATM 50 मीटर्स। मतलब कि आप इसमें डाइविंग कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। देखते हैं हमें इस बॉक्स में डिवाइस कैसा मिलता है और उसकी बैटरी लाइफ क्या है और कितने mAh की बैटरी है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं। ये है हमारा प्यारा सा जो है ना अनबॉक्सिंग टूल और इससे हमने सैमसंग S10 प्लस की भी अनबॉक्सिंग की थी। तो देखते हैं, यहाँ पे इसका सील लगा हुआ है। ये हो गया अनबॉक्स और एक क्लिप यहाँ पे भी लगा हुआ है। ये हो गया यहाँ से भी अनबॉक्स और अब खोलते हैं इसको, देखते हैं कि इसके अंदर क्या है क्या नहीं है, कैसा हमें डिवाइस मिलता है। ये हमारा बॉक्स बाहर आ गया। ये है इसका मेन बॉक्स। ये बेसिकली इसका पेपर वर्क है, क्विक स्टार्ट गाइड। तो ये हमें मुख्तलिफ़ लैंग्वेज में मिलते हैं। ये तो ना मैं पढ़ता हूँ ना ही कोई और पढ़ता है, तो इसको फ़िलहाल साइड पे रखते हैं। ये वारंटी कार्ड है इसका जो डिफरेंट लैंग्वेजेस में है, इंग्लिश, चाइनीज़, थाईलैंड, स्पेनिश वगैरह वगैरह। तो ये है हमारा मेन डिवाइस गैलेक्सी फिट ई और बहुत ही प्रीमियम लुक दे रहा है। और देखते हैं कि कैसा है। ये हमारा डिवाइस है और देखते हैं इसमें चार्जिंग है कि नहीं। मुझे तो ये भी नहीं पता ये ऑन कैसे होता है। बहरहाल बॉक्स कंटेंट्स देखते हैं कि इसमें क्या है। ये इसकी चार्जिंग केबल है जो कि बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की केबल है। और देखते हैं बाकी हमें बॉक्स में क्या मिलता है। दैट्स इट। तो ये हमारे थे बॉक्स कंटेंट। इन सब को साइड पे करते हैं और देखते हैं हमारे इस डिवाइस फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो फ्रंट पे इसकी जो है ना एक ओ डिस्प्ले है और बैक साइड पे इसका हार्ट रेट मॉनिटर है। और यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा कि छोटा छोटा इस पे लिखा हुआ है इसकी कुछ जहाँ पे इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है, मेड इन वियतनाम बाय सैमसंग। और 140 mAh की इसकी बैटरी है जो कि वाकई में बहुत लॉन्ग लास्टिंग है इस डिवाइस के लिए। और देखते हैं कि अब चार्जिंग इसमें करने के बाद ये किस तरह काम चार्जिंग केबल है और ये कुछ इस तरीके से इस पे लगेगा। ठीक हो गया। उसके बाद में आप इस डिवाइस को किसी भी अपने लैपटॉप से, कंप्यूटर से या फिर अपने मोबाइल चार्जर से इसको चार्ज कर सकते हैं। मैं जल्दी से इसको थोड़ा सा चार्ज करके आपको दिखाता हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि करंटली इसमें चार्जिंग नहीं है। तो देखते हैं कि ये काम कैसे करता है, मोबाइल के साथ पेयर कैसे होता है और चार्जिंग वगैरह इसमें थोड़ी बहुत करके तो आपको मैं दिखाता हूँ कि ये किस तरह काम करता है। अभी हमने डिवाइस को ऑन कर दिया है। इसका ये स्क्रीन प्रोटेक्टर हटाते हैं। वाह, वाकई में जो है ना इसके लुक्स बहुत ज़बरदस्त हैं और बहुत ही ज़बरदस्त डिवाइस लग रहा है। बहरहाल देखते हैं। अब ये हमें एक मैसेज दे रहा है कि ओपन गैलेक्सी वेरिएबल ऑन फ़ोन। तो अब इसको हम अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। मैं इसको करता हूँ अपने डिवाइस के साथ पेयर।
Samsung Galaxy wearable. Galaxy Fit. Turn on. अब ये सेटअप कर रहा है। सेटअप करने के बाद में देखते हैं कि आगे ये क्या करेगा और क्या होगा। हाउ टू यूज़, यहाँ पे हमें ये बताएंगे किस तरह इस्तेमाल होगा और क्या क्या फंक्शंस हैं इसके। ठीक हो गया। हैंड पेयर हो गया। एग्रीड, अलाउड, ठीक हो गया। अच्छा, ये अब हमारे पास पहन के चेक करते हैं कि ये हमारे हाथ पे कैसे लगेगा। वाकई में बहुत प्रीमियम लुक दे रहा है और इसकी एक मज़े का फंक्शन आपको दिखाता हूँ, देखिएगा। अच्छा, ये आपको टेम्परेचर दिखा रहा है, ठीक है। ये आपको स्टेप्स दिखाएगा कि आपने कितने स्टेप्स लिए हैं और कैलोरीज कितनी बर्न की हैं आपने, और स्लीप ट्रैकिंग करेगा। तो ये कुछ बेसिक फीचर्स हैं इसके। बाकी इसके फीचर्स देखते हैं कि क्या फीचर्स हैं। ठीक हो गया। तो अब हमारे पास 69% बैटरी है इस डिवाइस में और बैंड का सॉफ्टवेयर आपको मोबाइल से ही इसकी अपडेट्स मिल जाएंगी। तो देखते हैं, हमारे पास अपडेट्स अवेलेबल हैं, इसकी अपडेट्स करते हैं। अपडेट्स हो गई हैं और इंस्टॉल भी हो गई हैं और यहाँ पे आपको मुख्तलिफ इसकी स्किन्स मिलेंगी। आप कोई भी स्किन चूज़ कर सकते हैं और ये अब यहाँ पे वो स्किन अपडेट कर रहा है। ठीक है, तो अब ये हमारे डिवाइस में अपडेट्स हो रही हैं और मैं इसको फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, ये फोकस हो गया। तो ये आप देख सकते हैं 1.78 MB की अपडेट्स हो चुकी हैं। कनेक्ट, मज़े की बात, ये रिस्टार्ट होते ही वाइब्रेशन करता है और बहुत ही कमाल की वाइब्रेशन है इसकी। ठीक है, इसकी बैटरी लेवल जो है वो इस टाइम पे ज़बरदस्त है, 69%। इसकी हार्ट रेट मॉनिटरिंग की बात करें तो ये ऑटोमेटिक हार्ट रेट मॉनिटरिंग करता है। इस टाइम पे मेरी हार्ट बीट जो है वो करीब 83, 86, तो ये खुद ही ऑटोमेटिक ही हार्ट रेट मॉनिटर कर रहा है। इसके अलावा आप इसको पहन के स्विमिंग कर सकते हैं और 50 मीटर्स तक ये वाटर रेजिस्टेंट है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप डाइविंग करें, स्विमिंग करें, पानी में इसको खुलेआम आप यूज़ कर सकते हैं। और स्टेप काउंटर है, अगर आप चल रहे हैं तो ये आपके स्टेप काउंट कर रहा है और अपने मोबाइल से आप इसकी पर डे स्टेप लिमिट सेट कर सकते हैं। और इसके अलावा आप अपनी कैलोरीज़ कितनी बर्न की है वो आपको दिखाएगा, टाइम दिखाएगा। और बाकी फंक्शंस तो अभी मैं भी यूज़ करूँगा तो पता चलेगा कि बाकी इसकी क्या क्या फंक्शंस है और किस तरह ये काम करता है। तो देखते हैं कि हमारा ये डिवाइस किस तरह चलता है। बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो पाकिस्तान में आपको ये मिलेगा 8000 के करीब, 8000 पाकिस्तानी रुपी। अगर आप इसको इंडिया में परचेज़ करना चाहें तो 3800 के करीब आपको ये मिलेगा। और दुबई में इसकी प्राइस है 210 दिरहम्स। तो ये है इसकी प्राइजेज़ मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में। अगर आपको हमारा ये नन्हा सा प्यारा सा डिवाइस अच्छा लगा तो
कमेंट में अपनी राय पेश करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिए हमारे चैनल को। प्रेस बेल आइकन टू हैव नोटिफिकेशन ऑफ ऑल आवर अपकमिंग वीडियोस। और देखते रहिए, आगे भी हमारे चैनल पे ऐसी मज़े की वीडियोस आती रहेंगी। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।